अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं थंबनेल के ऊपर फायर फाइटिंग ड्राइंग कॉन्सेप्ट दुबई के अंदर। बहुत सारे फ्रेंड्स ने मुझे मैसेज किया कि हमें जो है वो आप ड्राइंग शॉर्ट वीडियो बना के कॉन्सेप्ट क्लियर करें कि जितनी भी सर्विसेज हैं एमईपी की दुबई के अंदर, उन सब की शॉर्ट वीडियो बना के हमारे साथ शेयर करें चैनल के ऊपर अपने, ताकि जो है वो हम लोगों का माइंड वो ड्राइंग जब हम डिज़ाइन करें तो वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस टाइम लीजेंड्स, सबसे पहले आपको मैं बताता चलूँ फायर के लिए जो मोस्ट फेमस और जो मेन जो लीजेंड यूज़ होते हैं वो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। इनको आप जो है वो रीड भी करें, रीड करूँगा तो टाइम ज़्यादा होगा, तो मेरी कोशिश है कि शॉर्ट से शॉर्ट वीडियो बनाऊँ इसके लिए, ठीक है। और जैसे कि अभी एक छोटी सी शॉप है मेरे पास, ठीक है। इस शॉप के अंदर जो है 2 एंट्रेंस हैं, बल्कि 3 एंट्रेंस हैं, ठीक है। और इस ड्राइंग के अंदर आप देख रहे हैं कि ये फायर फाइटिंग की ड्राइंग है, ठीक है। अभी जो आप पॉइंट देख रहे हैं, छोटा सा बड़ा सा नुक्ता देख रहे हैं, ये एक लीजेंड है जिसको जो है वो स्प्रिंकलर का नाम दिया गया है, ठीक है। ये स्प्रिंकलर जो है वो आपने जो यूएई का स्टैंडर्ड डिज़ाइन है दुबई का, 12 मीटर के अंदर, यानी कि आप कह रहे हैं 12 स्क्वायर मीटर के अंदर आपके पास जो है वो एक स्प्रिंकलर लाजमी होना चाहिए। यानी कि एक स्प्रिंकलर से दूसरे स्प्रिंकलर तक का फासला 4 मीटर होना चाहिए और दूसरी रो का जो है फासला 3 मीटर होना चाहिए। अब आप दोनों को बेशक एक तरफ 4 मीटर कर लें, दूसरी तरफ 3 मीटर कर लें, और वॉल से डिस्टेंस जो है वो 120 सेंटीमीटर से लेके 150 तक होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसके अंदर जो है वो आप देख रहे हैं, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। जैसा कि आप इधर देख रहे हैं कि ये मेन पाइप जो है वो फ्रॉम बिल्डिंग मेन लाइन 65 डायमीटर की लाइन अंदर आई और उसको हमने जो है वो पूरी शॉप में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब इसके अंदर जो सेकंड चीज़ जो होती है, आपने पाइप का साइज़ जो है वो किस तरह जो है वो फाइंड आउट करना है। तो सबसे आसान तरीका उसके लिए 3 स्प्रिंकलर के लिए जो है वो 32 का डाया वाला पाइप इस्तेमाल होता है। अगर 2 स्प्रिंकलर हो तो 25 का होता है, और अगर 4 स्प्रिंकलर हों तो उसके लिए जो है वो 32 भी यूज़ कर सकते हैं। 4 के बाद जो है वो 7 स्प्रिंकलर तक जो है वो आप 40 डायामीटर, और उसके बाद जो है वो 7 से लेके 12 तक आप 50 डायामीटर, और 12 से लेके 18 तक जो है वो आप 65 डायामीटर जो है वो पाइप इस्तेमाल करते हैं। तो ये सिर्फ मैंने एक छोटी सी शॉप का जो है वो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश की है, ठीक है। ये तो हो गया आपका फायर फाइटिंग यानी कि स्प्रिंकलर सिस्टम। किचन के अंदर भी 2 स्प्रिंकलर हैं जैसे आप देख रहे हैं, और इसी तरह जो है काउंटर है, फिर पूरा डाइनिंग एरिया है। ये पूरा कॉन्सेप्ट हो गया आपका इस चीज़ का। ये इसकी जो है वो सेक्शन डिटेल जनरल नोट्स हैं, ये आप देख लें। उसके बाद आप चले जाएं फायर अलार्म लेआउट के अंदर। ये फायर अलार्म है। फायर अलार्म के अंदर जैसे अगर आप देखें तो वही लीजेंड है, उसके अंदर जो है वो आप स्मोक डिटेक्टर है, और एक जो मेन इंपॉर्टेंट है हीट डिटेक्टर इस्तेमाल होगा किचन के अंदर, और फायर ब्लैंकेट मस्ट इस्तेमाल होगा, ठीक है। जैसे कि ड्राइंग के अंदर आपको मैं दिखाता चलूँ, आपका एक फ़ायर पैनल होता है, किसी भी शॉप में एक फ़ायर पैनल इस्तेमाल होता है, और उसके साथ जो है इंटरफेस यूनिट, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं IFU जो है वो जो बिल्डिंग होती है, कोई भी बिल्डिंग हो, मॉल हो, वहाँ पे जो है इंटरफेस यूनिट इस्तेमाल करते हैं बिल्डिंग के साथ कनेक्ट करने के लिए। जैसे कि आप देख रहे हैं कनेक्ट टू द बिल्डिंग, और इसको आप कनेक्ट कर देते हैं अपने फायर अलार्म कंट्रोल पैनल यानी कि FACP के साथ, और उसको पूरे FACP को जो आप कनेक्ट कर देते हैं पूरी शॉप के साथ। अब फायर स्मोक डिटेक्टर का जो डिस्टेंस है नॉर्मल होना चाहिए 4 मीटर से लेकर 7 मीटर तक, एक स्मोक डिटेक्टर से दूसरे स्मोक डिटेक्टर तक, ठीक है। और इसके अंदर जैसे कि आप देख रहे हैं हर एक डोर के पास एक कॉल पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। जैसे जिसको प्रेस करते हैं, गिलास अब तोड़ते हैं तो जो है अलार्म जो है बजना शुरू हो जाता है, और इसी तरह एक जो है साउंडर अलार्म होना चाहिए, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। तो आपने जो है वो अपनी केबलिंग जो है वो पाइप की केबल की इस तरह डिज़ाइन करनी है, ठीक है। इस तरह जो है वो डिज़ाइन जो है वो आपका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है वो आपके पास ड्राइंग हमेशा जो है वो किसी भी जगह पे अपराइट स्प्रिंकलर, पेंडेंट स्प्रिंकलर होता है। तो अपराइट स्प्रिंकलर जो है वो सीलिंग के ऊपर होता है, पेंडेंट जो है वो सीलिंग के नीचे होता है, लेकिन दोनों का डिज़ाइन सेम होता है। उसके बाद आपके पास इमरजेंसी की लाइटिंग लेआउट होनी चाहिए, जितने भी डोर हैं उसके ऊपर एग्जिट लाइट होनी चाहिए, और जितने भी रूम्स हैं, जितना भी एरिया है उसके अंदर आपने जो है वो इमरजेंसी लाइट होनी चाहिए, जो आपके फायर पैनल की बैटरी के साथ कनेक्ट होती है। जी तो फ्रेंड, ये थी वीडियो आज की। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी।
आप और इसके अलावा अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो, अगर आपने कोई ड्राइंग बनानी हो, आप मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस नीचे जो है सिग्नेचर में लिखा होगा। और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि जो है लोगों को नॉलेज मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।